बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं होमियो डॉक्टर मोहम्मद माजिद। नाजरीन, आज ऐसी मेडिसिन के बारे में बताऊंगा जो हर किस्म की खांसी, काली हो, खुश्क हो या बलगमी खांसी हो, फेफड़ों की सोजिश, सांस की तंगी, इन तमाम अलामात को जड़ से ख़त्म करती है। इस मेडिसिन का नाम है T24। मैक्टम होमियो फार्मा की ये मेडिसिन है और ड्राप्स की सूरत में है। इसका तरीका इस्तेमाल 10 से 15 कतरे एक घूंट पानी में दिन में 3 या 4 मरतबा। बच्चों के लिए 5 कतरे एक चम्मच पानी में दिन में या 4 मरतबा। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।